अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सुल्तान हाजिर है ब्रेव कूल एसी से आपके लिए एक और वीडियो लेकर। नाजरीन 2024 का शानदार आगाज़ हो चुका है। बहुत सी कंट्रीज़ में फायरवर्क्स किया गया है और हमने भी कल एक जगह इंजॉय के लिए फायरवर्क्स इंजॉय किया, वो है जुमेरा बुर्जुल अरब साइड। और बुर्जुल अरब साइड पे बहुत ज़बरदस्त व्यू था। उधर नाजरीन पूरा पाम जुमेरा का भी व्यू आता है और जो है एक साइड पे फायरवर्क्स का भी व्यू ज़बरदस्त आता है। नाजरीन उसकी झलकियाँ कुछ आपको दिखाएंगे और शेयर करेंगे। और नाजरीन एसी का जो बेसिक वर्क है वो हमारा काम है, लेकिन कल इंजॉय के लिए हम थोड़ा सा आउटिंग पे गए थे और हमने नाइट जो है वो इंजॉय की जुमेरा बुर्जुल अरब साइड पे, और काफ़ी इंजॉय किया हमारी टीम ने भी। और क्योंकि नाजरीन काम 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 और एवरी टाइम काम, लेकिन कभी जो है वो हम लोग रेस्ट भी करते हैं और इन्जॉय भी करते हैं, क्योंकि सब कुछ जो है लाइफ में वो इंसान को करना चाहिए और खुशी और गम सब साथ साथ चलते हैं। तो नाजरीन आज मैं आपको दिखाता हूँ कुछ झलकियाँ पाम जुमेरा साइड फायरवर्क्स की। और हैप्पी न्यू ईयर सबको मेरी तरफ से। चले नाजरीन आपको लेके चलते हैं पाम जुमेरा साइड फायरवर्क्स।